अगेन मीशो से एकदम प्यारा सा सूट मैं आप लोगों के लिए लेके आ गई हूँ। मुझे ना मीशो के प्रोडक्ट्स रिव्यू करने में बहुत मज़ा आ रहा है और मुझसे रहा नहीं गया, तो मैंने एक और सूट ऑर्डर कर दिया। सूट की डिटेलिंग तो आप देख ही रहे हो, पूरा कॉटन मटेरियल का सूट है और इसके गले में भी बहुत अच्छी एम्ब्रॉयडरी वर्क दी हुई है और इसके हैंड्स पे भी इतना प्यारा सा एम्ब्रॉयडरी वर्क है। इसका दुपट्टा भी बहुत प्यारा है और इस पर पूरी छोटे छोटे फ्लावर्स वाली प्रिंट दी हुई है। आप लोग भी ये वाला सूट परचेस करना चाहते हो तो मुझे फटाफट में कमेंट में लिंक लिखो। बाय बाय।